उन्होंने अच्छे से एक्सप्लेन किया पहले कि कैसा क्या है, क्या प्रॉब्लम है, कैसे सॉल्व हो सकता है। तो उसके बाद मुझे लगा कि ठीक है, कर लेना चाहिए रिपेयर। तो मैंने दिया, जो भी प्रॉब्लम्स इशू थे वो अभी रिपेयर करने के बाद सारे प्रॉपरली वर्क कर रहे हैं और अच्छा था। हेलो फ्रेंड्स, द मोबाइल डॉक्टर में आप सभी का स्वागत है। आज हमारे पास आया है पोको X3। इसमें प्रॉब्लम है, फ्रंट कैमरा काम नहीं करता है, स्पीकर, माइक, MP3, यूट्यूब कोई भी वॉइस काम नहीं करता है। ये अक्सर अपडेट के बाद ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है लेटेस्ट फ़ोन में, हर ब्रांड में, चाहे पोको हो गया है, वीवो हो गया, ओप्पो, लेटेस्ट फ़ोन जितने भी फ़ोन है, वन प्लस, सब में प्रॉब्लम आ रहा है। तो आपको हम दिखाएंगे किस तरह बनाया जाता है। देखिए, फ्रंट कैमरा ऑन नहीं हो रहा है और इसका वॉइस में, MP3, यूट्यूब किसी भी चीज़ में आवाज़ नहीं आ रहा है। तो हम आपको मोबाइल खोल के बताएंगे किस तरह बनाया जाता है। ये पोको X3 है। अभी हम इसको रिपेयर करेंगे, खोलेंगे और खोल के इसके अंदर हमने चेक किया, इसके अंदर CPU का प्रॉब्लम है। अक्सर फ़ोन में CPU करप्ट हो जाता है, इसके अंदर जो भी डेटा वगैरह रहता है अपडेट होने के कारण प्रॉब्लम आता है फ़ोन में। तो ये क्वालिकॉम CPU है, इसको प्रॉपर अच्छी तरीके से निकालना पड़ता है। ज़्यादा हीट लगने से फ़ोन डेड भी हो जाता है। तो एक सिस्टम डिवाइस में इसको पूरा प्रॉपर निकाला जाता है और इसके बॉल को रिपेयर किया जाता है। आप देख सकते हैं हमने CPU को निकाला है। बॉल को साफ़ करने के बाद अभी स्टेंसिल के माध्यम से हम बॉल क्लीन कर रहे हैं और बॉल बना रहे हैं। अभी बॉल पूरा प्रॉपर तरीके से बनाने के बाद हम इसको लगाएंगे। आपके पास कोई भी फ़ोन हो, आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। स्क्रीन पे हमारा नंबर है, हम आपको एड्रेस सेंड कर देंगे। अगर अलग स्टेट से हैं, हमारी सर्विस सेंटर मुंबई में है। अगर अलग स्टेट से हैं तो आप हमको कुरियर के माध्यम से भेज भी सकते हैं। देखिए, हम इसके अंदर IC फिट कर चुके हैं और IC लगाने के बाद आपको फ़ोन प्रॉपर ऑन करके चेक कराएंगे कि मोबाइल ऑन होता है कि नहीं। मोबाइल ऑन हो गया है बिल्कुल वन टाइम में। अब अभी इसके अंदर चेक करेंगे कैमरा काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, स्पीकर में आवाज़ आ रही है, यूट्यूब में आवाज़ आ रही है कि नहीं, माइक, स्पीकर में आवाज़ आ रही है कि नहीं। अब हम इसका कैमरा चेक करेंगे और आपको चेक करके बताएंगे। आपके पास कोई भी फ़ोन हो, आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। आप हमें कॉल कर सकते हैं, कभी भी व्हाट्सएप के माध्यम से चैट कर सकते हैं। हम आपको फ्री जानकारी देंगे। देखिए, बैक कैमरा ऑन हुआ, फ्रंट कैमरा भी ऑन हो गया। पहले प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा था, स्टक हो जा रहा था, हैंग हो जा रहा था। अभी काम कर रहा है। MP3 टोटल वर्क करेगा। आपके पास भी कोई भी फ़ोन हो, आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, हम आपकी पूरी मदद करेंगे। देखिए, अभी साउंड में भी आवाज़ आ रही है और प्रॉपर आवाज़ आ रहा है। आपके पास कस्टमर का रिव्यू देखिए। क्या प्रॉब्लम था आपके मोबाइल में? मेरा मोबाइल पोको X3 है। हाँ। तो इसमें मैंने अपडेट MIUI का अपडेट करने के बाद बहुत सारे इश्यूज़ फेस किया, जैसे कि हाँ। मेरा कैमरा वर्क करना बंद हो गया, ऑडियो बंद हो गया, स्पीकर बंद हो गया, कॉल्स वगैरह बराबर नहीं काम कर रहा था। तो मैं बहुत सारी जगह देख रहा था, मैं सोचा अपडेट आएगा, इशू ठीक हो जाएगा, बट अपडेट भी नहीं आ रहा था। तो मैं यहाँ पे ढूंढा तो फिर मुझे लगा मोबाइल डॉक्टर, मोबाइल एडिट, हाँ। यहाँ पे आया। फिर मैं गूगल से देखा तो पता चला, तो यहाँ पे आके मैं सोचा कि ट्राई करता हूँ। तो मैंने दिया। अभी उन्होंने अच्छे से एक्सप्लेन किया पहले कि कैसा क्या है, क्या प्रॉब्लम है, कैसे सॉल्व हो सकता है। तो उसके बाद मुझे लगा कि ठीक है, कर लेना चाहिए रिपेयर। तो मैंने दिया, जो भी प्रॉब्लम्स इशू थे वो अभी रिपेयर करने के बाद सारे प्रॉपरली वर्क कर रहे हैं और अच्छा था। क्या क्या प्रॉब्लम आ रहा था इसमें? कैमरा इशू, हाँ। स्पीकर और कॉलिंग इशू, तो अभी तीनों भी प्रॉपर प्रॉपरली वर्क काम कर कर रहा रहा है है और बहुत अच्छा था। और कितने समय में बन गया फ़ोन आपका? ऑब्वियसली मुझे नहीं लगता कि कोई भी दुकान जल्दी दे देगा, इतना 1 या 2 दिन लगाएगा, बट मुझे यहाँ पे 2 आवर्स 3 आवर्स के अंदर मिल गया पूरा। किधर ट्राई किए थे आप, सर्विस सेंटर वगैरह में? नहीं, सर्विस सेंटर में नहीं गया था। ओके। क्या व्यूअर्स को क्या कहना चाहते हैं? कुछ नहीं, अगर आपको भी कोई इशू फेस हो रहा है मोबाइल या कुछ भी मोबाइल रिलेटेड रिपेयर या कुछ भी सजेशन लेना चाहते हैं, रिपेयर नहीं करना चाहते, तो भी यहाँ पे आ सकते हैं। ओके, थैंक यू।